तो हेलो गाइस, इट्स योर बॉय केशव राइडर 900। तो हमारे पास एक बहुत प्यारी चीज़ जो मैंने रिसेंटली बाइक की है, वो है ये ब्लैक कलर की निंजा 1000 विद फुल सिस्टम ऑस्टिन रेसिंग एग्जॉस्ट। तो आज हम जाएंगे छोटी सी राइड पे विद माई फ्रेंड्स और मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या पब्लिकेशन आते हैं इसके। हम फालतू में रेव नहीं मारेंगे गाड़ी को, बट आई विल शो यू गाइस। तो मिलते हैं रोड पे। पहले टास्क है यहाँ से बाहर निकलना। पहले इस गाड़ी को करते हैं कोल्ड स्टार्ट। थोड़ी आवाज़ सुनाता हूँ गाड़ी की। और भाई बहुत लाउड है, भाई बहुत लाउड है यार। थोड़ा बाहर तो चलते हैं कि यहाँ तो बहुत चिल्ला रही है भाई गाड़ी। भाई मिट्टी कहाँ से आ रही थी सर यार। यहाँ तो पूरा साफ है, हमारा गाड़ी थोड़ा ऐसा है, साफ नहीं करता। चलो कैसे मिलते हैं आपको आगे। कुत्ते सोच रहे आवाज़ कहाँ से आ रही है यार ये। चलो गाइस चलते हैं रोड पे, फिर आपसे वार्तालाप करते थोड़ी। पहले सबसे बड़ा टास्क जो मेरे लिए है यहाँ से बाहर निकलना। चलो भाई, इस काले कुत्तों को बोलते हैं बाय और चलते हैं अभी। और गाड़ी ऐसे चिल्ला रही है, लोग ऐसे रिएक्शन आ रहे हैं अभी यहाँ पे। जब हम डेंसली पॉपुलेटेड वाले एरिया में जाएंगे जहाँ बहुत सारे लोग हैं, वहाँ देखेंगे वहाँ कैसे रिएक्शन आएंगे। भाई पुलिस खड़ी है, पुलिस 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 से हमको थोड़ा आराम से लेना पड़ेगा क्लच दबा के। और हमारी जो टेक्निक है ये बस ये फेल ना हो जाए। इसके थोड़े बैक साइड से लेते हैं हम, क्योंकि आवाज़ ना है। भाई बहुत भीड़ है यार। आज है गाइस गांधी जयंती। मैं आज बहुत टाइम बाद मोटो व्लॉग कर रहा हूँ मैं। ऑल्दो मैं बहुत टाइम सोच रहा था कि मैं डालूँ, बट मैं डाल नहीं पा रहा था। भाई तो आप ले लेता, मैं ले लेता हूँ। किसी को तो आगे बढ़ना पड़ेगा ना भाई। तो इससे आगे चलते हैं। भाई रिएक्शन तो ऐसे आते हैं भाई, नहीं क्या रोड पे क्या जहाज लेके आ गए हम। ऐसे लोग देखते हैं यहाँ पे आसपास। भाई क्या पटाखे मारती गाड़ी यार, ये क्रैकर मारती है, क्रैकर। अभी दिवाली भी आने वाली है, तो आप लोगों को हैप्पी दिवाली एडवांस में, काफी एडवांस में। ये रहे हमारे राइडर सलमान राइड्स, व्हाट्सएप ब्रो। और ये हमारे सर से भाई बहुत टाइम पर मिले भाई इससे यार। आप लोगों को याद होगा कि हमने साथ में व्लॉग किया था हमने पहले। अरे बहुत प्यारी लग रही गाड़ी यार, बहुत प्यारी लगी। बस इस गाड़ी में इससे 2 सिलेंडर कम है, लेकिन गाड़ी बहुत प्यारी है यार, बहुत अच्छी गाड़ी है। तो भाई पहले कहाँ चलना है? पहले वहाँ चले खेतला।
अरे मस्त है भाई। चलो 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 भाई, चलते हैं यहाँ से हम। गाइस कभी भी आप रेप मत मारना लाल बत्ती पे। आगे से पुलिस वाला खड़ा है तो मैं थोड़ा कम मारूंगा अब। भाई फुल गाड़ी भग रही है हमारी बत्ती के अंदर, फुल भीड़ में। बहुत सारे खड्डे हैं यहाँ पे यार, बहुत सारे खड्डे हैं और बहुत मिट्टी हो रही है। चलना है साइड में, हमारा भाई हमें लीड कर रहे हैं, मिस्टर विजय, वेरी एक्सपीरियंस राइडर। थोड़े टाइम से गायब थे, हमारे गांव गए थे अपने। भाई रात में लोगों को क्या हो जाता है भाई, सही में यार। एक तो इंडिया में राइडिंग करना वैसे तो मुश्किल है, ऊपर से भाई साहब ये लोग भी इतने शानदार राइडर हैं भाई, अब क्या बोलना भाई। आप गाड़ी खींचेंगे। नाइस ब्रो, नाइस। अब हम चलाएंगे प्यार से यार, अपनी गाड़ी उड़ाएंगे। ये थार में भाई को क्या हो रहा है भाई, इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई, इस सज्जन को तकलीफ क्या है। HR नंबर गाड़ी है इनकी तो। अच्छा फिर समझ गया भाई कि क्या तकलीफ है। आओ चेक आउट मार रहे हैं, ले बेटा ले मार। भाई तो सामने तो क्या हो रहा है, ये भाई GT वाला, बाइक की नंबर प्लेट भी नहीं है और भाई ऐसे जोश में आ रहा है भयंकर। कोई बात नहीं, हम चलेंगे प्यार से भाई। तो हम आ गए लोकेशन पे जहाँ में बहुत सारे लोग मिलेंगे। सबसे गंदा ब्रिज है भाई वाला यार, ऐसे उछलता है इंसान जैसे रोलर कोस्टर में बैठा हुआ है। सही में आए मेरे शॉकर, मेरे टायर, मेरे हाथ, मेरी एल्बो, मेरे पैर। क्या हुआ?
आ रहा है तू चल, आ जाएगा। तो गाइस अभी चल रहे हैं यहाँ से, हमारी राइड हो गई पूरी। अब घर जाएंगे, खाना खाएंगे। लेट्स गो मैन।